मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दीजिए। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम गाइस। इस वीडियो पे मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। वो अनबॉक्सिंग है इस वायरलेस हेडफोन की S7 430 की। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को दबाना मत भूलना और वीडियो को ज़रूर लाइक करके जाना, क्योंकि मैं इन दिनों अनबॉक्सिंग ज़्यादा करूँगा और जो दूसरी वीडियोस है वो कम अपलोड करूँगा। तो गाइस, तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चलें अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हमें ये मिलता है, आपको मैं दिखा सकता हूँ। तो हम यहाँ से ऊपर से खोलेंगे इसको। तो गाइस वीडियो क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, सॉरी, क्योंकि मेरा लाइट सेटअप इतना अच्छा नहीं है। तो मैं थोड़ी बहुत पिछली वीडियो पे थोड़ी बहुत सही थी, तो इस वीडियो पे थोड़ी बहुत गलती होगी, सॉरी गाइस। ये तो फट गया भी है, चलो खैर कुछ नहीं होता, हमने तो बस अनबॉक्सिंग करनी थी। तो ये आप देख सकते हैं, हमें इसके साथ कुछ भी नहीं मिलता। आपको मैं बता देता हूँ, ये ब्लूटूथ से कनेक्ट होते हैं। तो यहाँ से ये ऑन होते हैं, ये वाइब्रेट थोड़ा बहुत करते हैं, ये देख सकते हैं, ये लाइट चलने लगी है। अभी मैं फ़िलहाल इसको बंद करता हूँ। तो आपको बताता हूँ इसकी चार्जिंग कहाँ से होती है। चार्जिंग के लिए यहाँ पे भी मिल जाता है ये चीज़, जो कि मैं खोलता हूँ, वेट। तो गाइस ये आप देख सकते हैं, ये जो मैं भी वीडियो बना रहा हूँ अपने ट्राइपॉड से बना रहा हूँ, मोबाइल रखा हुआ है मैंने, तो इस दफ़ा मुझे इजी हो रही है। तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेमोरी कार्ड डलता है गाइस, यहाँ पे मेमोरी कार्ड डलता है और ये साथ यहाँ पे चार्जिंग होती है। तो यहाँ पे इस पे मेमोरी कार्ड भी डाल सकता है। तो गाइस ये बहुत इजी है, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप ये ले लें। ये देखिए मैग्नेटिक है, ये मैग्नेटिक है, आपको दिखा दूँ, ये बहुत फिट है। तो चलें अभी मैं आपको अपने कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो गाइस अब आप देख सकते हैं, ये जो मैंने लगाया इसको मैं अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट कर दिया है। जो अभी वॉइस आ रही है वो इससे, जो अभी ऑडियो है वो इससे आ रही है। ये इसके अंदर माइक भी लगा है। तो मैं आपको इसके स्पेक्स बता देता हूँ। तो गाइस ये टेलीफोन पे भी लग सकता है, ये वायरलेस बिल्ट इन है, ये A2DP है। स्पोर्ट विद लैपटॉप से भी सपोर्ट कर सकते हैं, स्पोर्ट विद PC, आईफोन, मोबाइल म्यूज़िक, मिड गेम कंट्रोल्स के लिए भी है। ये WMA MP3 भी है, EQ TF कार्ड की भी सपोर्ट है, जैसे कि मैंने आपको बताया, कार्ड रीडर फंक्शन भी है। तो लिथियम बैटरी भी है, बैटरी टाइमिंग भी बस सही है, इतना कुछ नहीं कह सकते, पर परफेक्ट है। तो म्यूज़िक प्ले टाइम 5 हॉर्स है। तो रिचार्ज है, लिथियम बैटरी 200 mAh की है। TF कार्ड 128 MB से लेके 32 GB तक सपोर्ट करता है। तो और इस पे इतने स्पेक्स नहीं लिखे हुए, तो ये अच्छे हैं, कहता हूँ आप ये ले सकते हैं। ये आपको तकरीबन 800-900 के दरमियान में मिलेंगे, तो अच्छे हैं। तो गाइस आज की बस वीडियो इतनी थी, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस पे एक लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने बार बार ये कहूँ, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें और कमेंट सेक्शन पे आप बता सकते हैं कोई भी चीज़ की अनबॉक्सिंग वगैरह मैंने करनी हो तो आप उसके बारे में बता सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही था, और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और बेल आइकन को दबाना मत भूलना। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।